ओके गाइस, सो मैंने बाय किया है ये हॉलीलैंड का लाक M2 वायरलेस माइक्रोफोन, और जिससे मैं अभी ये रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ। यू जस्ट हैव टू स्विच ऑन दिस लाइक फ्रॉम हेयर। बहुत ही ईजी है इसका सेटअप। यू जस्ट हैव टू इंसर्ट द हॉलीलैंड जो रिसीवर है, और माइक को ऑन करते ही ये रिकॉर्डिंग शुरू कर देता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका रिज़ल्ट कैसा है। मैं गाड़ी के बाहर जाके चेक करूँगा कि ये किस तरह का आउटपुट देता है। तो अभी मैं गाड़ी के बाहर जा रहा हूँ। तो बेसिकली अभी मैं हूँ एयरपोर्ट, एक टैक्सी स्टैंड पे खड़ा हूँ, और मैं काफ़ी दूर आ गया हूँ गाड़ी से, जैसा कि आप कैमरे में देख सकते हो। और आप इसका ऑडियो चेक कर पा रहे होंगे। गाड़ी के अंदर से मैं शूट कर रहा हूँ, कैमरा अंदर लगा हुआ है। और ये मेरे हाथ में ये माइक है। सो दैट्स हाउ द रिजल्ट इज़। लेट्स सी। जय माता दी।